ये आप हजरात के इल्म में बात होगी ही खलफाए राशिदीन चार रहे इसका मतलब क्या है इसका मतलब ये नहीं है कि खलफाए राशिदीन चार ही हैं ही नहीं खलफा राशि दिन चार हैं बस चार ही हैं चार ही हैं नहीं खलफा राशि दिन चार से भी ज्यादा है समझो इस मजमून को अच्छी तरीके से खलफा राशिदिन चार ही नहीं है वो चार से भी ज्यादा है और ये जो मशहूर है और कहा जाता है कि खलफा राशिदीन चार हैं इसका मतलब ये है इसका मतलब ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु हजूर अलैहि वसल्लम की दुनिया से तशरीफ बरी के बाद मुसलसल ये चार आए और तकरीबन उम्मत का इस पर इतफाक है इन दो एतवार से ये चार खलफा राशिदिन कहलाते वरना पांचवे खलीफा राशिद हजरत हसन रबी अल्लाह हजरत हसन साहिब जादे हजरत अली ताला तू के ज़ादे हजरत हसन रबी अल्लाह तु पांचवे खलीफा है और उन्होंने छ महीने हुकूमत की है फिर छह महीने के बाद उन्होंने वो रिजाइन हो गए और उन्होंने इस्तीफा दे दिया हजरत मुआविया रबी अल्लाह अनहु के हक में तो पांचवें तो मुतसिल हैं लेकिन उनकी खिलाफत के बहुत मुख्तसर आर्जी रही थी अभी इस नहीं हुआ था इस्टेब्लिश नहीं हुई थी जमाव नहीं हुआ था इसलिए उसे आमतौर पर गिनते नहीं ये चार खलीफा कहते हैं वन पांचवा खलीफा तो हजरत हसन मुतसिल हैं। और एक हदीस शरीफ में हजूर अक्रम सलाम ने इसकी पेशीन गोई फरमाई है की अलखिलाफतूर ने फरमाया मेरे बाद खिलाफत तीस साल तक रहेगी ये 30 साल पूरे होते हैं हजरत हसन अल्लाह तहु ने जो इस्तीफा दिया और वो खिलाफ ऐसी दस्तबरदार हुए हैं वहाँ जाकर 30 साल पूरे होते हैं हैजरत अली करम अल्लाह तजहू जो शहीद हुए हैं उस वक्त 30 साल पूरे नहीं हुए थे उनतीस साल और 6 महीने हुए थे फिर हजरत हसन खलीफ बने ने और छह महीने तक उन्होंने खिलाफत की और भी डिजाइन कर दी तो छीस साल जो हदीस में हुजूर ने फरमाया था कि मेरे बाद खिलाफत तीस साल रहेगी वो तीस साल हजरत हसन अल्लाह नहू के जमाने पर जाकर पूरे होते हैं लहजा हजरत हसन रदी अल्लाह तहु का शुमार खलफा राशिदीन में तो इस हदीस शरीफ की रू से पक्की बात है यकीनी बात है लेकिन ये जो उम्मत में मशहूर है कि खलफा चार वो चार से एतबार से कहलाते हैं कि वो चारों के बाद मुसलसल मुतसिल आए हैं और वो उनकी हुकूमतें जमी हुई हुकूमतें रही हैं, लंबे अच्छे वक्त तक रही है इस एतवार से चार कहते हैं हजरत हसन को नहीं गिनते फिर तीस साल हजूर के बाद में खिलाफत रहेगी फिर कयामत तक फिर खिलाफत नहीं लौटेगी नहीं वक्तन फवकता खिलाफतें वजूद में आती रहेंगी वक्तन फवक्ता खिलाफतें वजूद में आती रहेंगी और ज्यादातर मुलुकी यानी किंगडम हुकूमत शाही शाही चलेगी ज्यादातर शाही चलेगी और गाहे माहे कभी कभी खिलाफतें वजूद में आती रहेंगी चुना चे पहली सदी हजरते हसन का जमाना खत्म हो गया तो खिलाफत खत्म उसके बाद फिर मुलुकी शुरू हुई हो होती रही चलती रही चलती रही हजरत मुआविया रदी वाहन हुआ फिर उनके लड़के यजीद आए फिर उसके बाद आए फिर उसके बाद आए फिर, फिर हजरत मुआविया की औलाद खत्म हुई तो मरवान इब्दुल हकम आया आय मरवान हकम की औलाद शुरू हुई मरवानब्दुल हकम की औलाद में मरवानब्दुल हकम खलीफा बना जब वो नहीं रहा तो उसके बाद उसके चार लड़के एक बाद गए खलीफा बने सबसे बड़ा लड़का है अब्दुल मलिक मरवान वो खलीफा बना फिर उसके बाद में वलीद इब्न मरवान खलीफा बना फिर उसके बाद सुलेमान इब्न मरवान का नंबर आया वलीद और सुलेमान के बीच में हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज रले जो इसी मरवान के खानदान ही के थे उनको मौका मिल गया वो खलीफा बनाए गए बीच में तो मरवान के ये चार लड़के बादशाह हैं उन चार लड़कों के बीच में दो इधर और दो इधर और बीचे अब्दुल अजीर आए और पूरी उम्मत ने तस्लीम किया है कि हजरत मरीद अब्दुल अजीज खलीफा राशिद थे वो बादशाह नहीं थे वो किंग नहीं थे वो खलीफा राशिद थे तो वह सौ साल पर जाकर हजरत हसन पर खिलाफत बंद हुई फिर सौ साल पर जाकर खलीफा है इसी तरीके से फिर क्यामत तक वक्तन फवक्तन खलफाए राशिदीन पैदा होते रहेंगे ये मतलब खलफाए राशिदीन का नहीं है कि बस वो चार ही खलीफाए राशिद ऐसा नहीं खलीफा राशिद किसे कहते हैं उसे समझ लो तो ये मजमून समझ में आए ये मजमून समझ में कब तो आएगा जब कि आप खिलाफत राशिदा का मतलब समझेंगे तब ये मजमून समझ में आएगा खिलाफत के माना तो आप जरा जानते हैं नियाबत खलीफा कौन कहलाता है डिप्यूटी नाइब तो खिलाफत ये तो मुख्तर लफ्ज है शॉर्ट लफ्ज है पूरा लफ्ज है खिलाफत आला मिनहुआ ये है पूरा लफ्ज वो खलीफा जो हजूर के तरीके पर हुकूमत करेगा वो खलीफा राशिद है ये खिलाफत का मतलब है जो हजूर का तरीका था हजूर ने जिस तरह से हुकूमत की है जो तरीका हजूर को हुकूमत करने का तरीका था उसी तरीके पर जो हजरा हुकूमत करेंगे वो बादशाह नहीं है वो खोलाफा हैजूर के खोलाफा है और वो खिलाफत उनकी खिलाफतें राशिद है तो खिलाफत के माना है खिलाफत अंदाज़ पर नबुवत के मैनर पर नबुवत के तरीके पर नबुवत की रविश पर नबुवत हुजूर ने जिस अंदाज पर हुकूमत की है उस अंदाज पर हुकूमत करने वाले कितने हजरात हैं वो सबको लफाहिर के दिन खिलाफत का क्या अंदाज था ये बहुत लंबा मौजू है इतना लंबा मौजू है कि एक मोटी जखीम किताब का मौजू उसे मुख्त तो वक्त में नहीं समझाया जा सकता लेकिन अगर सारी देख का बुलाओ की सारी देख को समझना हो तो चंद चावलों से भी समझ में आ जाता है कि देख कैसी पकी है तो एक दो मिसालों के जरिए से भी आप समझ सकते हैं। सारा मजबूर नहीं समझा जा सकता कि हुजूर के हुकूमत करने का अंदाज क्या था ये तो बहुत लंबा मौजूद है हजदूर है मगर एक थोड़ा वो समझने के करीब होने के लिए आप समझें। जिंदगी का हम मत करते हैं तो जो सबसे पहली चीज हमारे सामने आती है वो ये आती है की हजूर अक्रम सलाकूमत के माल को अपने हाथ में अमानत समझते थे मालिक नहीं समझते थे हुजूर अपने आप को मालिक नहीं समझते थे हुकूमत के माल के अपने आप को अमानत दार अमीन समझते थे जैसे किसी के पास कोई अमानत रखी गई हो हुजूर हुकूमत के सारे माल को अपने हाथ में अमानत समझते थे और हुकूमत के माल में से एक नया पैसा हुजूर ने अपनी जात पर खर्चे नहीं किया सब कुछ तो लुटा दिया कौम पर अपना सब कुछ तो लुटा दिया कर्जे ले ले करके मुसलमानों को खर्च किया बाकी जो गवर्नमेंट का माल था बैतुल माल खजाना उसमें से एक नया पैसा हुजूर ने अपनी जात पर ही अपने मुताले इन पर खर्च नहीं किए आप हुजूर की सीरत पढ़ेंगे तो पूरा यही समझ में आएगा अच्छा फिर जो गवर्नमेंट का पैसा है उस गवर्नमेंट के पैसे में मनमानी करे जिसको चाहे इतना दे दिए जिसको चाहे उतना दे दिए जिसको चाहे कम दिया किसी को नहीं मजदूर पूरी अमानतदार अपने आप को अमानतदारी के साथ करते थे जिसका जितना हक है हक के मुताबिक उसको पहुँचेगा लोगों ने एक लतीफा बनाया वो लतीफा है तो लतीफा ही मजाक जैसी बात है लेकिन उससे मसला समझने में मदद मिलेगी एक बुजुर्ग के यहाँ मजलिस बैठी हुई थी और कोई अकीदत मन मुरीद कोई हड्डिया लाया मिठाई लाया फ्रूट लाया मिसाल के तौर पर और वो हदीया पेश किया उसने लाकर ले लिया उन ने वो हदिया ले लिया तो मजलिस में से एक साहब बोले अल हदाया का तुम एक हदीफ है वो हदीस उन्होंने सुनाई सना, कि जो गिफ्ट आए उसमें सबका हक है ये हदीस शरीफ है हदाया मुश्तरे का तुम गिफ्ट में सबका हक है ये दो फिर ये हदीस सुनाई तो फिर हदीस गलत न समझ जाओ तुम ये पहले अब हदीस समझा दो पहले एक बुजुर्ग के यहाँ दूसरे बुजुर्ग का किस्सा सुनाता हूँ एक बुजुर्ग के यहाँ हदी आया मजलिस में बैठे कर हडी आया तो एक मजलिस में से एक ने कहा कि अल मुश्तरे का तुम हदिया मुश्तरक होता है सबका हिस्सा होता है उसमें तो उन्होंने सारा ही उसे दे दिया ले हम शिरक को पसंद नहीं करते उन्होंने सारा ही उसे दे दिया और ये कहा कि हम शिरक को पसंद नहीं करते ये किस्सा से तो इसे महफूज रखो एक दूसरा किस्सा है हजरत इमाम अबू यूसुफ अलही इमाम आजम के शागि इमाम अबू यूसुफ उनकी मजलिस एक मरतबा हो रही थी और किसी ने कोई हडिया पेश की है तो मजलिस में से एक ने कहा हदाया मुश्तरे का तुम तो हजरत ने खादिम से कहा मेरे घर पहुंचा दे फिर मैं जा मेरे घर पहुँचा दे और लोगों से कहा ये वो दिया नहीं जो मुझ तरफ होता है नही दिया किसी को मजलिस नहीं दिया से कहा मेरे घर पहुँचा दे तो देखो एक किस्सा होती है उन्होंने बांटा नहीं सारा उसे दे दिया और ये कहा नहीं हम सिर कर नहीं पसंद करते तो सारा ही ले लें और इमाम अब यूसुफ ने किसी को नहीं दिया घर बेच दिया के राम ने कहा की ये फकीर है इमाम अबू यूसु फकीह है अगर इमाम अबू यूसु अरे रहमा उसके कहने आरोप ये हदिया सबने बांट देते मसला बन जाता है मसला बन जाता और आज हरेक को बांटना पड़ता और उन बुजुर्गों ने अमल कर दिया वो बुजुर्ग की बातें हैं आज अगर कोई उस पर अमल करता है तो बहुत बड़ी बात है बुजुर्गी की बात है वो मसला नहीं है वो बुजुर्गी की बात है तो बुजुर्ग का जो अमल था वो उनके शायद निशान था और आज उस पर कोई अमल करे तो वाह वाह वो तो बुजुर्ग ना बात है और इमाम अबू यूसुफ ने नहीं बांटा वो बांटते तो मसला बनता और हर मुसलमान को उस पर अमल करना पड़ता है असल क्या है हदीस शरीफ का असल मज ये है कि हदीये दो किस्म के हदीये दो किस्म के हैं एक हदीये वो है जो फौरी इस्तेमाल करने के काबिल होते हैं और एक ऐसे हदीये नहीं होते हैं मखसूस हदीये होते हैं मसलन में मिसाल एक साहब मीरे मजलिस हैं लोग बैठे हुए हैं और किसी ने मिठाई पेश की ये एक ऐसा हजिया है खजूरें पेश की मिठाई पेश की ये ऐसा हदिया है तो सबको देंगे थोड़ा थोड़ा ले लो सब सबको थोड़ा थोड़ा खिलाएंगे तो ये फौरी इस्तेमाल करने की चीज है और बैठे हुए हैं और मीरे मजलिस की खिदमत में किसी ने पचास पाउंड हदिया पेश किया दो टुकड़े करके पाउंड पाउंड बना कर लो एक एक पाउंड ले लो नहीं वो एक पाउंड नहीं दिया जाएगा वो तो गेट में रख लेंगे तो पाउंड फौरी इस्तेमाल करने की चीज नहीं बैठे हुए हैं किसी ने आकर कलम पेश किया अब तो वो कलम के उसके एक, एक लेकर उड़ रहा है एक उसका दूसरा लेकर उड़ रहा है नहीं ये उसे फौरी इस्तेमाल होता है और नीब देकर रख लेंगे तो अल्हदायानी तो खास जगह पर है वो हदिये और वो गिफ्ट जो मजलिस में आमतौर पर खाने पीने की चीजें और इस्तेमाल की चीजें होती है वो मजलिस में आए तो अहले मजलिस का हक है कि सबका मुंह मीठा कराया किया जाए ये मतलब उस हदीस का ऐसा हदिया आए जो फौरी इस्तेमाल करने की चीज़ हो और फौरी खाने पीने की चीज़ कबील की चीजें हो तो अहले मजलिस सबका मुँह मीठा करना चाहिए सारा मजलिस में बांट देना जरूरी नहीं है सारा मजलिस में बांट देना जरूरी नहीं है मिठाई का डिब्बा आया तो सारा घर नहीं भेजना चाहिए बोलो और एक एक टुकड़ा सब ले लो सबने एक एक टुकड़ा ले लिया और बाकी डिब्बा बंद कर घर भेज दो कहते हैं मुँह मीठा किया तो वो सारा डिब्बा तकसीम नहीं हो जाएगा जा, उस डिब्बे में से सबका मुंह मीठा किया जाएगा ये उस हजीज़ शरीफ का मतलब अल अलहदाय मुश्तर और वो हृदय जो फौरी इस्तेमाल करने के नहीं है उनको ये हदीत शामिल नहीं ये मतलब मुतन किया इमाम अबू यूसुफ का अमल और वो बुजुर्ग का अमल उन दोनों ने मिलकर के हदीस का ये मतलब मुतन किया तो खैर ये तो बात दूसरी तरफ चली गई मैं तो असल वो पहला किस्सा सुना रहा था कि एक बुजुर्ग तशरीफ फरमाते और कोई आया तो किसी ने कहा कि हजूर अलहदाया मुशतरे कर तुम तो उन्होंने कहा ठीक है बिल्कुल आ सबका हक है बोलो कैसे बांटू अल्लाह मियाँ वाली तकसीम करूँ तो लोगों ने कहा कि ये क्या जी? वो गरीब बात है अल्लाह मियाँ की तकसीम कैसी होती होगी और हजूर की तकसीम कैसी होती होगी तो लोगों ने ये सोचा कि बहरा अल्लाह तो बहुत बड़ी हस्ती है उनका तो क्या हम लोगों तो ने कहा कि हुजूर वाली तकसीम कीजिए तो उन्होंने कहा बिल्कुल ठीक है लो तराजू लो तराजू लाए गिनो आदमी कितने आदमी गिने के दस आदमी है लो मिठाई कितनी है मालूम हुआ क्या एक किलो है तो एक के हिस्से में सौ ग्राम आती है तराजू लेकर के उठा करके हरेक को सौ सौ ग्राम तोल तो सौ सौ ग्राम तोल तोल कर सबको मुसाही तकसीम करती है तो सबने देखा कि हुजूर वाली तकसीम तो हो गई तो अब लोगों ने सोचा कि लानिया वाली तकसीम कैसी होती है भी देखनी चाहिए तो लोगों ने दरखास्त की लानिया की तकसीम कैसी होती है वो करके दिखाइए है कहा वापस लो डिब्बे में जमा कर दो क्यों ना ये सब ये वापस कर दिए डिब्बे में फिर सारा किलो इकट्ठा हो गया अब उन्होंने नजर डाली और उसको बुला कर एक मुट्ठी भर के उसे दिए फिर आगे नजर घुमा करके उससे बुलाया और एक मुट्ठी भर के उसे दिए और आगे एक को बुलाकर सारा डिब्बा उसे दे दिए और बाकी सबको अंगूठा दिखा दिए <laughs> <laughs> तो लोगों ने कहा ये क्या तो उन्होंने कहा अल्लामिया की तक़सीम तो ऐसी ही है कोई मिलियनर है कोई फुटपाथ पर सो रहा है तो, तो माने की वो जिसको जो चाहे दे दे किसी को कम दे किसी को ज्यादा दे तुम दुनिया में देखते नहीं हो कि किसी के कोई खाने वाला नहीं है और उसके पैसों का हिसाब नहीं है और पीछे एक किसी के पीछे पूरा लाव लश्कर लगा हुआ है और पेट भरकर रोटी नहीं मिल रही तो अल्लाह की तकसीम तो कैसी होती है। तो ये तो लतीफा है किस्सा है मगर इस किस्से में जो समझने की बात है वो ये है कि हुजूर की तकसीम कैसी काटे के तोल तो हुजूर हजूर अक्रम वसल्लम गवर्नमेंट के माल को अपनीत आरोप तो हजूर ने कभी खर्च नहीं किया और गवर्नमेंट का माल लोगो के दरमियान में जो तकसीम किया वो भी कांटे के तो तकसीम किया नहीं कि हमारे इख्तियार में है जिसको चाहे कम दे दें जिसको चाहे डिजाइन दे दे कोई शायर आया उसको बहुत दे दिए और कोई आर्टिस्ट आया उसको बहुत दे दिए और कोई बेचारा गरीब आया उसको धक्के दे दिए ऐसा नहीं जिसका जो हाउस काटेंगे तो नजुर्दी है अब आप इस पैमाने को लेकर आगे बढ़िए